हेलो एवरीवन, तो ये रहा नया अपडेट, मीन्स सेकंड अपडेट। और यहाँ पे हमने इंजन पूरा फिक्स कर दिया है और बस टैंक आ जाए तब लगाएंगे। फ़िलहाल तो अभी देखा जाए तो और भी सामान आए हैं। तो ये रहा स्टिकर्स, हम अब ऊपर टैंक को रीपेंट करेंगे और उस पर रैली का स्टिकर्स लगाएंगे। सो ये हो गया है पूरा और ये देखिए कितना मस्त लग रहा है, ये ऊपर का व्यू और ये साइड का व्यू। चलो मिलते हैं।